Hi friends, welcome to my YouTube channel Unique World। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, यूनिक वर्ल्ड की इस खास पेशकश में आज हम आपके लाए एक पतीरा मेल जो कि मुंडा पतीरा मेल है और ये फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। आरडी गुड फार्म मुंबई में लोकेटेड है। इनके पास जो है माशाल्लाह बकरा फॉर सेल के लिए अवेलेबल है और फुल वाइट में गुलाबी स्किन में है। माशाल्लाह आप देख सकते हैं, क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। क्रॉस ब्रेड है, ये प्योर पतीरा नहीं है। तो जो भी इंटरेस्ट रखते हैं, ख़रीदना चाहते हो, आरडी गुड फार्म को कांटेक्ट कर सकते हैं। इनका नंबर जो है आपको स्क्रीन पे राइट साइड में बॉटम में मिल जाएगा। तो आप इन्हें कांटेक्ट करके प्राइस और दूसरी डिटेल्स ले सकते हैं। बच्चा जो है वो 6 महीने की एज पे है माशाल्लाह और गुलाबी में है और इसका जो वेट है वो 28 से 30 केजी है, 28 टू 30 केजी है। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो इन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। ट्रांसपोर्टेशन भी ये प्रोवाइड करते हैं ऑल ओवर इंडिया बाय ट्रेन। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो इन्हें कांटेक्ट करके डिटेल्स ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आगे चल के आने वाली ऐसी और वीडियोस हमारे चैनल पे आपको मिलती रहे। थैंक यू फ्रेंड्स।